नमस्कार, आपका स्वागत है मार्वल पाथ लैब में। आज हम बात करेंगे, अगर आप भी ठंड और खांसी से परेशान हैं, तो ये 3 आसान घरेलू नुस्खे आजमाएं। नुस्खा 1, स्टीम इनहेलेशन, गर्म पानी से भाप लें। इससे बंद नाक खुलेगी और आराम मिलेगा। नुस्खा 2, शहद और गुनगुना पानी। 1 गिलास गुनगुने पानी में 1 चम्मच शहद मिलाएं और पिएं, गले को आराम मिलेगा। नुस्खा 3, तुलसी की चाय। गर्म पानी में तुलसी की पत्तियां डालें, उबालें और पिएं। यह इम्यूनिटी बढ़ाएगा। इन नुस्खों से तुरंत राहत पाएं और मार्वल पाथ लैब को लाइक और फॉलो करना न भूलें।